एक नॉर्मल बंदा उठा के कभी भी फेंक सकता है। अभी आपने देखी वायरल वाटरफॉल सिंक। वो वायरल वाटरफॉल सिंक को अगर आप देखेंगे तो वो कुछ ऐसी दिखेगी आपके घर पे। और आपकी किचन सिंक जिसको सालों साल चलना चाहिए, या तो वो रस्टिंग की इशू से या फॉसेट में प्रेशर ना आने की इशू से कंप्लीटली खराब हो चुकी है। जैप लेके आया है आपके लिए कंप्लीट SS304 वाटरफॉल सिंक।